हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ सेब की लौंजी। इसके लिए मैंने लिए हैं आधा केजी सेब। सेब को मैंने अच्छे से वॉश कर इसको पोंछ लिए हैं। अब मैं इसको कट करके इसमें से बीज वाला हिस्सा मैं इसमें से निकाल दूँगी और इसके छिलके उतार लूँगी। इस तरह से मैंने सभी सेबों के छिलके उतार लिए हैं। गाइस, आप इस तरह से कट करोगे तो हमारा समय भी बर्बाद नहीं होगा और छिलके भी आसान तरीके से उतर जाएंगे। देखिए, सभी सेब के छिलके उतार लिए हैं और मैंने काफ़ी सारे टुकड़े कट कर लिए हैं। टुकड़े मैंने पतले पतले कट करे हैं। आप चाहे सेब को किसी भी तरह से कट करें, लेकिन उसको पतले टुकड़ों में ही कट करें। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें मैं बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करूँगी। ऑयल गर्म होने पर आधा चम्मच डालूँगी जीरा। जीरा चटकने पर डालूँगी सौंफ। ये फुल चम्मच सौंफ डाली है मैंने। और अब जीरा और सौंफ चटकने पर मैं इसमें डालूँगी सेब। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब तक सौंफ और ज़ीरा अच्छे से मिक्स ना हो तो इसको मिक्स करते रहना है। देखिए कैसी दिख रही है ऊपर, इस तरह से दिखने चाहिए। एक इंच अदरक को मैंने कद्दूकस कर इसमें ऐड कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी 1 टीस्पून नमक, काला नमक। आप सेंधा नमक भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने फास्ट रखा है तो आप उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, बट इसमें जीरा आप स्किप कर दें, जीरा मत डालिए। और काला नमक भी। देखिए गाइस, मैंने इसको 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पकने के लिए छोड़ा था। अब मैं इसको देखूंगी कि ये कितना पक चुका है। देखिए, ये पक चुका है, अब ये गल गया है। इसमें डालूंगी मैं हाफ चम्मच दालचीनी पाउडर, काली मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर हाफ चम्मच। ये सभी चीज़ें मैंने ऐड करी हैं। ये 250 ग्राम मैंने काला गुड़ लिया है, आप सफ़ेद भी ले सकते हैं। देखिए, मैं एप्पल्स को मैशर से मैश करूँगी। इसको इतना मैश करना है थोड़ा ये दरदरा दिखे, पूरी तरह से मैश नहीं करना है। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप कटोरी या गिलास और भी किसी चीज़ से आप इसको मैश कर सकते हैं। देखिए, इस तरह से मैश करते जाना है इसको। देखिए, ये मैश हो चुका है, बस इतना ही मैश करना है, ज़्यादा नहीं। अब मैं इसमें डालूँगी गुड़ और थोड़ी सी मिश्री, 50 ग्राम मिश्री और 250 ग्राम गुड़। गुड़ और मिश्री मैंने इसलिए साथ में डाले हैं, जब ये पूरी तरह से बन जाएगा और ठंडा हो जाएगा, अगर सिर्फ हमने गुड़ डाला होता तो ये ऐसे हार्ड और ज़्यादा थिक बनता, थोड़ा पतलापन नहीं दिखता। इसलिए मैंने इसमें मिश्री ऐड करी है। मिश्री इसको जमने नहीं देती, उसमें पतलापन रखती है। देखिए, इस तरह से दिख रहा है ना आपको, बस इस तरह से पतलापन रखती है। अब मैं इसमें डालूँगी लेमन जूस। मेरे पास घर पे लेमन जूस था। अगर आपके पास नहीं है, सिर्फ लेमन है, तो 2 नींबू का रस निचोड़ के इसमें डालें। इस तरह से
देखिए गाइस, मैंने इसमें लेमन जूस ऐड कर दी है और इसका स्वाद भी बढ़ा देगा लेमन जूस। गैस बंद कर दिया है। अब ये ठंडा होने पर मैं इसको एक शीशे के जार में डालूँगी। गाइस, ये रोंजी हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। इसके बहुत से बेनिफिट हैं, आप ज़रूर ट्राई करें। देखिए, इसको मैंने जार में डाल दिया है। ठंडा होने पर मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। ये 2 महीने के लिए आप फ्रीज़र में रख सकते हैं।